अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ आपका भाई, आपका दोस्त फ़ारूक जान, और आप देख रहे हैं फ़ारूक जान टीवी। दोस्तों, आज कराची का मौसम बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है क्योंकि बारिश भी जो है कल रात हुई थी, और उसके बाद आज जो बारिश का दूसरा दिन है, आज भी हल्की फुल्की बारिश हो रही है। वेदर भी आप देख सकते हैं माशाल्लाह काफ़ी जो है ज़्यादा अच्छा वेदर है और रोमांटिक वेदर है माशाल्लाह, बहुत अच्छा लग रहा है। और इस वक्त मैं कराची ज़ू में मौजूद हूँ। कराची ज़ू जो कि खूबसूरत जगह है लेकिन थोड़ी बहुत खस्ताहाली का शिकार है। नाज़रीन, आज हम यहाँ पर आए हैं, मेरे एक कज़न है सवाल से, वो कल ही आए हैं, उनसे आपको मिलाता हूँ। ये है मेरे कज़न। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। कैसे हो? ठीक हो? ठीक ठाक। ये इनके साथ दोस्त आए हैं, क्या नाम बताया आपने? शाह हुसैन। मैं समझ शाह वाली। शाह हुसैन भाई ये भी सवाल से आए हैं। ये दोनों कराची आए हैं। कराची कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा लगा। अच्छा, ठीक है। तो अभी हम घूमेंगे ना, यहाँ पे एनिमल्स वगैरह है वो भी देखेंगे, और भी बहुत सारी अच्छी अच्छी जगह है वो दिखाएंगे, ताकि हम अपना भी इंजॉय करें और जो हमारे व्यूअर्स हैं वो भी इंजॉय कर सकें। ठीक है, तो चलते हैं, आ जाइए। कोल्ड ड्रिंक थी। कौन सी कोल्ड ड्रिंक कौन सी? गाइज़, अभी इसी राइड में होके आए हैं। आपने देखा बहुत ज़्यादा चक्कर आ रहे थे। ये मेरे गांव से जो सवाल से मेहमान आए हैं, दोस्त मेरे कज़न है, इनको भी काफ़ी जो है अच्छा लगा। हो आपको कैसा लगा यहाँ पे? बिल्कुल अच्छा लगा, बहुत अच्छा। तो क्या हुआ, कोई फीलिंग क्या आ रही थी? चक्कर वक्कर आ रहे थे? क्या हुआ? चक्कर आ रहा था और इसकी तो हालत ही खैर हो गई थी। ये तो बोल रहा था मुझे निकाला यहाँ से, लेकिन अच्छा हुआ इसने भी थोड़ा बहुत कोऑपरेट किया हमारे साथ। चलो आगे चलते हैं फिर। यहाँ पर और भी कई राइड्स हैं, लेकिन वो बच्चों के लिए है और हम बच्चों के राइड्स में बैठना बिल्कुल पसंद नहीं करेंगे क्योंकि फिर लोग हमें बोलेंगे आप लोग बच्चे हैं। अच्छा, जैसे ये वाली राइड हो गई, ये भी बच्चों की है। और आज तो बारिश हुई, अभी आप देख सकते हैं। थोड़ी देर हमने यहाँ पे रेस्ट भी किया, ब्रेक लिया आप लोगों से, क्योंकि यहाँ पे बारिश हो गई थी थोड़ी, तो इस वजह से जो है लोग काफ़ी कम आ रहे हैं यहाँ पे। आज काफ़ी कम लोग आए हैं यहाँ पर। जगह जगह पे पानी है, सफाई का कोई इंतज़ाम भी नहीं है गार्डन इंतज़ाम की जानिब से। व्यूअर्स, अभी आपको लेके जा रहे हैं जो यहाँ पे एनिमल्स हैं, वो आपको दिखाएंगे, खुद भी देखेंगे, तो आप भी देख लें हमारे साथ। चलिए वहीं पे चलते हैं। यहाँ पे ये बाबा बैठे हुए हैं, यहाँ से अपना वेट करवाएंगे। आप भी देखिए क्या रिजल्ट आते हैं।
व्यूअर्स काफ़ी ज़्यादा वेट हो गया, 68 kg बता रहे हैं। पहले तो इतना नहीं था, पता नहीं कहाँ से इतना हो गया। देखते हैं आगे चलते हुए। लेकिन ये बताओ, हम पहले यहाँ पे बहुत पहले आए थे जब हम स्कूल पढ़ते थे एक साथ। बिल्कुल बिल्कुल। जब हम 9 में थे तकरीबन, तब यहाँ पे आए थे, इतना मज़ा नहीं आया था। अभी तो बहुत सारी चेंजिंग हुई, कलर वलर भी नया करवाए हैं। तो अभी कैसा लग रहा है, क्योंकि काफ़ी अर्से बाद यहाँ पे आ रहे हैं, कैसा लग रहा है अभी? यार अच्छा लग रहा है, तकरीबन उससे अच्छा लग रहा है ना? तकरीबन उससे अच्छा लग रहा है। लेकिन ये है ना कि आज बारिश हुआ था ना, तो बारिश की वजह से ना थोड़ा सा परेशान हुए थे। ठीक है, ये हाथी का जो है मॉडल यहाँ पे बनाया हुआ है। हाथी तो अंदर है, वहाँ तो हम नहीं जा सकते क्योंकि काफ़ी बारिश का पानी जमा हो गया था। लेकिन आपको इससे आगे लेके चलते हैं अभी। गाइस जितना घूमे फिरे, लेकिन जंगल का बादशाह नवाज शरीफ नहीं, सॉरी, शेर नज़र नहीं आया। अच्छा, ये इशारा कर रहे हैं, यहाँ पे नज़र आ रहा है, ये देख। दोस्तों बबर शेर का पिंजरा खाली नज़र आ रहा है, पता नहीं शेर को कहाँ से निकाल दिया। आजकल सदाएं भी आ रही है कि मुझे क्यों निकाला, मुझे क्यों निकाला। तो यहाँ से शेर को भी निकाल दिया, जैसे नवाज शरीफ साहब को किसी ने वज़ीर आज़म की कुर्सी से निकाल दिया था। आज का जो हमारा ट्रिप था, जो एंजॉय के लिए आए थे, वो तो कंप्लीट होगा यहीं पे। इंशाल्लाह आपसे फिर अगली वीडियो में मिलेंगे। ये थे यासीन जो मेरे कज़न सवाल से आए हैं, और वो है उनके दोस्त शाह हुसैन। तो आपसे लेंगे इजाज़त, इंशाल्लाह किसी अगली वीडियो में आपसे मिलेंगे। और ये लाजमी बताना कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, कमेंट करके लाजमी इस पर जो है अपना कमेंट पोस्ट कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।